हम सदियों से जंगल में रहते हैं। 62 साल की उम्र तो मेरी हो गई, मैं यही पैदा हुआ। जब अंग्रेज से पहले ही हमारे वन गुजर जंगलों में रहा करते थे। ये गुटेल का पेड़ पत्ता है, इस समय इसको भैंस खाती है, तो हम इसको ऐसे काटेंगे अपनी जान जोखिम पे लेके कि मोटा ना कट जाए। बिल्कुल पतला पतला काटेंगे, हरे पेड़ को हम काटते नहीं। ये जंगल हमें पालता है। अगर इस पत्ते को अगर हम जड़ से काट देंगे, अगले साल क्या काटेंगे? These are the Wangochers, a nomadic community of buffalo herders living in the jungles surrounding the foothills of the Himalayas in India. The one in their name comes from the word for forests. Living amongst wildlife has come with its own set of challenges that they have learned to handle over centuries. But the most pressing danger they face are the policy changes that are forcing them out of the forests, alienating them from their own way of life without the resources to move on. जो गुजर्स लोग हैं, हम लोग हैं, हम 16वीं सदी में जी रहे हैं, देश आज 21वीं सदी में चल रहा है, क्योंकि मेरे को बहुत दुख होता है सर इन सब चीजों को देखकर। Encroachers in their own land, they are now fighting for their right to call the forests their home. वन गुजरों की जो परंपरा थी पुरानी, वो ये थी कि वो चरावा लोग थे और दूध उत्पाद करते थे। वो गर्मियों में पर्वतीय क्षेत्रों में जाया करते थे पूर्व में, और सर्दियों में वो तराई भावर में आया करते थे। और उस टाइम पे वो घी बेचा करते थे और दूध बिलाया करते थे। Although Wangochers were once the custodians of these forests, they have invariably found themselves on the wrong side of India's forest management policies. All of this has culminated into their unlawful evictions. These evictions violate their right under the Forest Right Act 2006 and have been stayed by the Supreme Court in 2018. But still, they continue unabated. अंग्रेजों के आने के बाद से एक और प्रक्रिया शुरू हुई थी। यहाँ के वनों को पूरे देश में ही हुई थी और उत्तराखंड में भी हुई, जिसमें उन्होंने वनों को रिजर्व फॉरेस्ट में बदलना शुरू किया। रिजर्व फॉरेस्ट में बदलने का मतलब ये था कि उसके भीतर जो लोग रह रहे हैं उनके अधिकार या तो समाप्त हो जाएंगे या सीमित हो जाएंगे। In 1972, the Indian government introduced the Wildlife Protection Act, creating reserves for tigers, elephants, and other wild animals. On paper, the precedence of animals over man in policy sounds well-meaning, but doesn't take into account the precarious balance that has formed in the animal kingdom, of which Wangochers consider themselves a part. Once the community was barricaded out of its traditional grazing routes and native trees made way for the Forest Department's planned cash crops, the changes directly affected the animals themselves. According to a recent study by WWF, land use change is the biggest threat to biodiversity across Asia. Plantation tamam sagun mein lage hue hain aur iske niche koi jadi booti paida nahi hai. Pehle ye ped hote the, sisam hoti thi, khair hote the, और खैर के पत्ते को ऊपर से लंगूर खाते थे, तो लंगूर उसको तोड़ तोड़ के कुछ तो खाते थे, कुछ नीचे फेंकते थे। अब नीचे उसके हिरन आ जाती थी। अब ये जंगल के जानवर जो हैं, ये भूखे मर रहे हैं। जंगल के अंदर घास चुगने को नहीं है, तो इससे ये जंगल अब क्या कर रहे हैं, ये चल रहे हैं आबादी की तरफ। धान थोड़ा बहुत धान लगाया किसी ने, गेहूँ लगाया, गन्ना लगाया, तो उनको चुके रात में, तो फिर दिन में जंगल में चले जाते हैं। Conflict with wildlife is a relatively new feature in the lives of this forest dwelling community. But with scarce food to be found in the jungles, the wild animals that live around them are no longer afraid to engage in conflict. हमें यहाँ प्रॉब्लम सबसे पहले तो हाथी की, वैसे टाइगर की प्रॉब्लम है। टाइगर हमारे पशुओं को क्षति पहुँचाता है, आदमियों को बहुत कम कहीं कहीं, लेकिन एलिफेंट ऐसी चीज़ है वो आदमी को
खोखार बन जाता जब तो आदमी को जरूर मार देता। तो बहुत बार हुआ ऐसा, बहुत लोगों को मारा भी है हाथी ने, तो ये हमें भय का माहौल तो बना रहता है। उनका हमारे जंगल है, हमें उन पर गुस्सा नहीं है, हमें सरकार पे गुस्सा है जो इनके लिए पानी उपलब्ध नहीं है और इनके लिए चारा नहीं, पेड़ ऐसे लगा रहे हैं कि वो भूखे मर रहे हैं। कुछ जानवर तो गुस्से के मारे हमें मार रहे हैं ना। Despite a judgment by the National Human Rights Commission in 1994 to rehabilitate Wangujers, that rehabilitation never happened. The Wangujers were now forced to settle in small camps within the peripheries of these reserve forests. अब वो जो उनके पड़ाव थे वहाँ वहाँ उन्होंने फसल बोना शुरू कर लिया और वो अपनी आजीविका को जो है इस तरीके से थोड़ा सा परिवर्तन किया है। 2013 में जो है एक जो है बहुत बड़ी उत्तराखंड में आग लगी थी और उस आग में उत्तराखंड हाईकोर्ट ने सो मोटो एक पीआईएल दाखिल कर और उस पीआईएल में उसने डिसीजन देते हुए कहा कि जो वनगुजर हैं, वनगुजर आग लगाने के लिए जिम्मेदार है, इसलिए इनको एक साल के भीतर जो है वनों से जो है बाहर कर। और उन्होंने फिर एक मीटिंग बुलाई फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की, तो उन्होंने कहा कि 6 महीने के अंदर वनगुजरों का विस्थापन करिए, तो विस्थापन आज तक नहीं हुआ। उसके बाद वनगुजरों ने वन अधिकार कानून के तहत अपने क्लेम फाइल किए। फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006 वाज अ मोमेंटस एक्ट। फॉर द फर्स्ट टाइम इन इंडिपेंडेंट इंडिया अ लॉ रिकॉग्नाइज्ड द राइट्स ऑफ दिस फॉरेस्ट ड्वेलिंग कम्युनिटी। ये कानून हमको दो तरह के अधिकार देने की बात करता है। एक अधिकार जिस जमीन के ऊपर लोग रह रहे हैं और अब खेती कर रहे हैं, वो अधिकार हो गया व्यक्तिगत अधिकार। ये 4 हेक्टेयर तक की जमीन के ऊपर हम क्लेम कर सकते हैं कानूनन इस एक्ट के तहत। उसके बाद जो दूसरा अधिकार हमको कानून देता है वो कहता है कि गाँव समाज जितने बड़े जंगल का इस्तेमाल कर रहा है, वो आपका राजाजी पार्क क्यों ना हो, वो आपका कॉर्बेट टाइगर रिजर्व क्यों नहीं हो, उन सब के अंदर यह कानून लागू होगा। लगभग गुजरों के 2.5 से 3 हजार जो है गुजरों ने अपने दावे भरे। 2006 के कानून के तहत हमने दावे भरे हम लोगों ने, उसके तहत हम खेती कर रहे हैं। हमारी खेती में ज्यादा ही परेशानी करती है लोगों ने, वहाँ पर इन बच्चों से मारा पीटी की है। वहाँ पर अपने हसपुर में 4 सितंबर को वहाँ पर इन मशीनें लेके आए थे, दवाई डाली है हमारे चारा गाँव में, फसलें लगाती है हम लोग। जितनी जगह दावे भरे गए हैं उन दावों पर कहीं पर सुनवाई हुई ही नहीं, और कुछ जगह पर जो सुनवाई हुई भी तो उनको एक पुस्तक बैठ करके जो है वो कैंसिल कर दिया। इन दावों को भरे 6-6, 7-7, 8-8 साल हो गए हैं, लेकिन ये दावे कहाँ हैं, किस स्थिति में, इन दावों का कुछ पता नहीं लग रहा है। इवन RTI से भी इन दावों की कोई स्थिति पता जो है नहीं लग पा रही। As the sole guardian of all the land that comes under the National Forest Area, the Forest Department wields considerable influence over the lives of Wangujers. Using the 2013 Uttarakhand High Court order as a precedent, they started evicting Wangujers from their deras in the state. यहाँ से अंग्रेज चले गए तो अंग्रेज फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को बिठा गए, मुझे लग रहा काले अंग्रेजों को। वो काले अंग्रेज जो है वन गुजरों के साथ या वनवासियों के साथ जो दमन करते हैं, हमारे वहाँ आक्रमण हुआ, तोड़फोड़ हुआ, यहाँ पे जो है मारपीट हुई, महिलाओं के साथ हिंसा हुई। घर तोड़ गए, एक बार आए हमारा यहाँ पे, सब घर तोड़ गए, हमें औरतों को मारा पीटा, लड़कियों को सबको गाली गलौज भी करते, कहते घी दूध देंगे तो हम यहाँ रहने देंगे, नहीं तो तुम्हें भगा देंगे। जब तोड़ते तोड़ते आए, हमने परमिशन बताया, हमने कहा भाई हमारे तो परमिशन है, उनने कहा तुम्हारे तो मुँह चुकान के परमिशन है, रहने के थोड़ी,
जब हम जमीन में रहेंगे नहीं तो मुंह चुकान खाली चुके थोड़ी ढोर रह जाएंगे। तरपाल लगा कर रहते थे, वो तरपालों को भी आके उखड़ देते थे, हमारी सब्जी खाना वो गरा देते थे आके। छोटे छोटे बच्चे वैसे रहते थे भूखे प्यासे, नल बोरिंग सब तोड़ दिए थे, पूरा मैदान कर दिया, यहाँ पर किसी का घर नहीं था। मानसिक स्थिति में बहुत प्रभाव पड़ता है। कितनी बार तो हम ये सोचते हैं कि ये जो हम भारत के वासी हैं, लेकिन तब भी हमारे साथ ऐसा अत्याचार क्यों हो रहा है? क्या करते हैं, जोर तो हमारा कुछ चलता नहीं था सरकार के आगे, मगर सरकार ने भी इतना सोचना था कि ये भी तो हमारे जैसे इंसान है, जब हम इनके घर तोड़ देंगे ये कहाँ पर रहेंगे, है तो हम भी इंसान ही। Along with being forest dwellers, Vankujars are also Muslim by faith. The recent rise in Islamophobia across India, especially one unleashed by media houses across the country during the lockdown in March 2020, has impacted the lives and livelihoods of Vankujars in a massive way. जो ये कहा गया कि वनगुजरों के वहाँ ये लोग दूध में थूक करके दूध बेच रहे हैं और कोरोना फैला रहे हैं, ये आरोप लगाया गया यहाँ के वनगुजरों को। वनगुजरों का अपना जो आजीविका है, पूरा परिवार जिससे चलता है, वो दूध है, और कोई भी आदमी अपनी जो रोजी रोटी है उसमें थूकने का तो कोई मतलब नहीं हो सकता। स्वतंत्र भारत मैं तो नहीं मानता, क्योंकि मैं इसलिए नहीं मानता कि हम तो गुलामी का जीवन यापन कर रहे हैं। गुजरों की सबसे बड़ी दिक्कत यही हो गई है कि वो राजनीतिक रूप से बिल्कुल सक्षम नहीं है, मानो कि उनकी कोई ग्राम सभा नहीं है। अगर वो ग्राम सभा होती तो उनके पास कुछ वोटिंग राइट होता, वोटिंग राइट होता तो फिर उनकी एक पॉलिटिकल प्रेजेंस बनती। Giving up their traditional way of living and joining the mainstream is often presented as a solution to their problem. But with no rehabilitation in sight, their access to basic services like education, healthcare, electricity, and even employment opportunities are completely cut off. अभी यहाँ पर ये 8 तक स्कूल बना हुआ है। अगर यहाँ पर अगर हाई स्कूल हो जाता तो मेरा मानना ये था कि जैसे हमारे पास दोनों स्कूल में 40 के समथिंग बच्चे हैं, तो जिसमें से नहीं भी तो मेरा मानना ये है कि 25-30 के करीब करीब बच्चे 10th पास आउट हो जाते, जो कि कुछ भी नहीं तो यहाँ वाचर की नौकरी कर लेते या अपना एक रोज़गार कुछ हट के कर पाते। लेकिन जब कक्षा 8 पास करने के बाद ये लोग छोड़ देते हैं तो मुख्य धारा में आ ही कहाँ से पाएंगे। कक्षा 9 तक मैंने अपने मामा के यहाँ पढ़ा, उसके बाद मैं यहाँ आया। यहाँ से मैं ढेला गाँव, यहाँ से 9 किलोमीटर पड़ता, पूरा जंगल का रास्ता है, तो वहाँ से मैं कभी साइकिल से कभी पैदल आता जाता था। तो बहुत खतरे भी हुए, ऐसा हाथी भी दिखाई दिया, शेर भी एक दो बार बिल्कुल आमने सामने भी हो गया, हमला भी किया, एक बार बच भी गया, लेकिन स्कूल में जाते रहा। एक साल गया मैं, जब गए घर टूटे उसके बाद फिर मैंने मजबूरन छोड़ना पड़ा, जानवरों के भय से नहीं, फॉरेस्ट वालों के भय से। तो मैं ये सोच रहा था मैं LLB करूं, LLB करने के बाद अपने केस खुद लड़ूं। जो हमारे गुजर लोग परेशान हैं या जो भी वनवासी हैं परेशान लोग हैं, अगर जो है मेरा ये सपना पूरा हो गया तो मैं ज़रूर उनके केस फ्री लड़ूँ।